Presenting Solitude Education app, available on Google Play Store. Download now. Hello everyone, welcome to the Solitude Education. Now started our next question. Riveted and bolted connection पढ़ रहे हैं बच्चे हम, और उसमें नेक्स्ट लेक्चर सीरीज है रिवेटेड एंड bolted कनेक्शन के अंदर। और जो इस लेक्चर में बच्चे जो मैं क्वेश्चन कराने वाला हूँ, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन से बच्चे आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर होंगे, यहाँ से बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें भी सीखने को मिलेंगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन की खासियत बता दूं बच्चे, ये सबसे पहले अगर ये क्वेश्चन की मैं बात करता हूं ना, दिस क्वेश्चन, तो सबसे पहले बच्चे ये जो क्वेश्चन आया था, ये आया था इंजीनियरिंग सर्विस में 1997 के अंदर 15 नंबर की प्रॉब्लम आई थी। उसके बाद सेम क्वेश्चन पूछा गया SSC जेईई के अंदर 2014 के अंदर 20 नंबर का क्वेश्चन। फिर ही इस क्वेश्चन को फिर से रिपीट किया गया SSC जेईई के अंदर ही मेंस के अंदर 2016 में 25 नंबर का ये प्रॉब्लम था। मतलब काफी बेहतरीन प्रॉब्लम, बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम ये कह सकते हैं। बहुत सारी चीजें आपकी यहाँ से क्लियर होने वाली है इस क्वेश्चन से। क्लियर है, पढ़ो ध्यान से। या ये भी कह सकता हूँ बच्चे में, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट या वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बहुत सारी चीजें बच्चे आप यहाँ से जरूर सीखने को मिलेगी इस क्वेश्चन से। ठीक है, पढ़ो क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या है? डिजाइन ए रिवेटेड स्प्लाइस फॉर ए टाई ऑफ ए स्टील ब्रिज। टाई का मतलब क्या होता है? टाई का मतलब होता है बच्चे टेंशन मेंबर। टाई का मतलब क्या है? टेंशन मेंबर। स्ट्रट मतलब कंप्रेशन मेंबर। ट्रस के अंदर जो टेंशन मेंबर होते हैं उनको टाई बोलते हैं, और जो कंप्रेशन मेंबर होते हैं उनको स्ट्रट बोलते हैं। रिवेटेड स्प्लाइस की बात कर रहा है, वो आपसे बोल रहा है कि रिवेटेड स्प्लाइस डिजाइन करो। रिवेटेड स्प्लाइस का मतलब आप ब्रिज पे गए होंगे तो बहुत सारी प्लेट्स आके मिलती हैं एक जगह, वहां पे कनेक्शन बने होते हैं। उस कनेक्शन को डिजाइन करने की बात कर रहा है। ऑफ स्टील ब्रिज 20 सेंटीमीटर वाइड। ठीक है, जो टाई मेंबर है, जो टेंशन मेंबर है, वो 20 सेंटीमीटर चौड़ा है, 20 सेंटीमीटर वाइड एंड 20 सेंटीमीटर थिक, कैरिंग एन एक्सियल टेंसाइल फोर्स ऑफ 50,000 kg, केजी 50,000 kg का उस पे फोर्स लगा हुआ है। यूज 12 mm थिक कवर प्लेट एंड 22 mm डायमीटर रिवेट। ठीक है, फिर ये दे रखी है आपकी परमिसिबल स्ट्रेस। टेंशन में परमिसिबल स्ट्रेस कितनी है? 1500, यानी कि ये किसके एक्सियल स्ट्रेस में कितनी दी है? सिग्मा 80 1500। सीयर में कितनी स्ट्रेसेस दे रखी है? नाउ सीयर में दे रखी है डेट इज 1000। और बच्चे बियरिंग में कितनी दे रखी है? डेट इज सिग्मा बी। बियरिंग में कितनी वैल्यू दे रखी है? नाउ बियरिंग के अंदर दे रखी है डेट इज 3000 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है बच्चे? अरे क्लियर है। अब बात करें डिजाइनिंग की, वो यहाँ से आपको ये नहीं बोल रहा कि आपको भाई जॉइंट की स्ट्रेंथ निकालनी, एफिशिएंसी निकालनी, नहीं, वो डिजाइनिंग की बात कर रहा है। वो किसकी बात कर रहा है? डिजाइन करना है आपको। डिजाइन के लिए आपके पास दो तरह के कनेक्शन मेनली होते हैं, एक लैप जॉइंट होता है और एक आपके पास बट जॉइंट होता है। बट में भी डबल कवर बट जॉइंट। जब भी इफिशिएंसी की बात आती है तो सबको पता है जो डबल कवर बट जॉइंट होता है उसकी इफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है। यानी कि मैं जब डिजाइन करूंगा तो मैं डबल कवर बट जॉइंट को ही प्रीफर करूंगा। क्लियर है? अब देखो, मैंने डबल कवर बट जॉइंट मैंने मान भी लिया, तो सुनो मेरी बात पहले, ध्यान से सुनना मेरी बातों को बच्चे, ध्यान से। नाउ सॉल्यूशन पार्ट। ठीक है, सुनो इधर सॉल्यूशन। पहले मैं समझा दूं हम क्वेश्चन में करने क्या वाले हैं। ठीक है, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे सॉल्यूशन। सॉल्यूशन आपको खुद समझ में आने लगेगा। क्वेश्चन में बच्चे बोलता है कि मेरे को ना एक टेंशन मेंबर डिजाइन करना है जिसपे 50,000 kg का लोड लगा है। ठीक है, तो मैंने मान लिया कि जो कनेक्शन है बच्चे, जो जॉइंट है वो बेसिकली क्या है? नाउ जॉइंट बच्चे लगा हुआ है नाउ डबल कवर बट जॉइंट। ठीक है, जॉइंट मैंने मान लिया कि जॉइंट जो है मेरा वो डबल कवर बट जॉइंट है। ठीक है, नाउ द जॉइंट इज डबल कवर बट जॉइंट। क्लियर है? क्लियर बच्चे? जो जॉइंट है मेरा वो मेरा डबल कवर बट जॉइंट है। ये 20 mm थिकनेस, एक मिनट रुकना, ये ज्यादा हो गया। मैंने क्या लिया बच्चे? नाउ वी कैन टेक, मैंने लिए क्या ले लिए? नाउ दीज आर द कवर प्लेट्स, सॉरी कवर प्लेट कह रहा हूँ, ये मेरी मेन प्लेट्स होगी। ठीक है, दीज आर द मेन प्लेट्स। ठीक है, ये मेरी मेन प्लेट हो गई। मेन प्लेट की जो थिकनेस है वो कितनी? 20 सेंटीमीटर वाइड। देखो क्वेश्चन में दिया भी हुआ है उसने कि जो स्टील ब्रिज जो टेंशन मेंबर है वो 20 सेंटीमीटर वाइड और 20 mm थिक है। नाउ 20 सेंटीमीटर वाइड, 20 सेंटीमीटर वाइड का मतलब क्या हुआ? नाउ 20 सेंटीमीटर वाइड का मतलब बच्चे ये हुआ कि ये जो चीज है ये कितनी है? नाउ इट इज ऑफ 20 सेंटीमीटर। कितनी है बच्चे? नाउ 20 सेंटीमीटर। क्लियर है? इन पे मैंने डबल कवर बट जॉइंट डिजाइन करना है तो मैंने यहाँ से कवर प्लेट लगा दी। नाउ दीज आर द कवर प्लेट। ठीक है बच्चे, ये मेरी कवर प्लेट हो गई। क्लियर है? नाउ दिस इज द कवर प्लेट।
क्लियर है। कवर प्लेट की थिकनेस कितनी है, कवर प्लेट की थिकनेस दी है आपको 12 mm, यानी कि ये भी 12 mm है, ठीक है, और ये भी मेरी 12 mm है। आप बोलोगे कि सर उसने क्वेश्चन में कहीं नहीं दिया कि भाई आपको जो है डबल कवर बट जॉइंट डिजाइन, भाई वो डिजाइनिंग की बात बोला, डिजाइनिंग में मैं इफिशिएंट काम करने की कोशिश करूंगा ना, और इफिशिएंट क्या होता है, डबल कवर बट जॉइंट ही होता है। इसके ऊपर एडिशन में बच्चे 50,000 kg का लोड लगा है जो इसको ट्रांसफर करना है, नाउ 50,000 kg। क्लियर है, कितना लोड ट्रांसफर करना है, 50,000 kg का लोड इस जॉइंट को ट्रांसफर करना है, ठीक है, कितना लोड करना है, नाउ ऑफ 50,000 kg। क्लियर है, 50,000 kg का लोड इसको ट्रांसफर करना है। क्लियर है। अब इसको मैंने रिवेटेड से ज्वाइंट किया हुआ है, तो मैंने मान लिया कि भाई मैंने इसमें रिवेट्स लगानी है, तो मैंने ये अपनी कुछ रिवेट्स लगा दी, ठीक है। अभी मेरे को नहीं पता कितनी रिवेट आएगी, यही डिजाइनिंग का पार्ट है, यही क्या है बच्चे, यही डिजाइनिंग का पार्ट है कि कितनी रिवेट एक्चुअली में लगेंगी। तो मैंने जस्ट दिखा दिया आपको कि ये रिवेट लगनी है। पहले भाई मेरे को इतना तो पता है, मेरे को डायमेंशन तो पता करने की जरूरत नहीं है। इसकी विड्थ भी दी है, विड्थ भी उसने दे रखी है, मैं देख लेता हूँ, जस्ट ए मिनट रुको। विड्थ दे रखी होगी टाई टेंशन मेंबर की 20 सेंटीमीटर वाइड एंड 20 mm थिक, 20 mm थिक है और 20 सेंटीमीटर वाइड है, ठीक है। ये एक्चुअली में नॉट ए सेंटीमीटर, इट इज mm, ये बच्चे आपका mm में दिया है, ठीक है। नाउ दिस इज 20 mm। इस कवर प्लेट और ये जो मेन प्लेट है इनकी थिकनेस विड्थ कितनी है, 20 सेंटीमीटर। क्लियर है, क्लियर सभी को। चलो अब मेरे को इतना पता चल गया कि भाई ये मेरे को डबल कवर बट जॉइंट पता है, मेरे को डायमेंशन तो निकालनी नहीं है इसकी, मेरे को डायमेंशन तो निकाल, डायमेंशन तो ऑलरेडी दी हुई है क्वेश्चन में। निकालना क्या है, निकालना है कि बच्चे रिवेट कितनी लगेगी, उन रिवेट का पैटर्न क्या होगा। जैसे आपने पढ़ा होगा चेन रिवेटिंग, डायमंड रिवेटिंग, ए वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग। एक्चुअली मुझे डिजाइनिंग करना है, तो मैं यहाँ पे प्रेफरेंस कैसे दूंगा, कितनी रिवेट आएंगे इसके अंदर, कितने रिवेट लगानी पड़ेगी, फिर उन रिवेट को मैं कैसे अरेंज करूंगा, मैं चेन रिवेटिंग में अरेंज करूंगा या डायमंड रिवेटिंग करूंगा, या डायमंड रिवेटिंग में भी वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग लूंगा। वो सारी चीजें मुझे यहाँ पे डिजाइन करके बतानी पड़ेगी। अब भाई लोड तो 50,000 kg का ट्रांसफर करना है, मुझे कैसे पता चलाऊं कि मेरे को कितनी रिवेट लगेंगी। तो आपने पढ़ा होगा नंबर ऑफ रिवेट या बोल्ट इज इक्वल टू किसके बराबर होता है, फोर्स डिवाइड बाय रिवेट वैल्यू। तो मैं रिवेट वैल्यू निकाल लेता हूँ, मैं सबसे पहले बच्चे क्या निकाल लेता हूँ, रिवेट वैल्यू। तो रिवेट वैल्यू को अगर मैं रिवेट वैल्यू की बात करूंगा, इफ यू कैलकुलेट द रिवेट वैल्यू, ठीक है। नाउ रिवेट वैल्यू की बात करते हैं। रिवेट वैल्यू आपको पता है, रिवेट वैल्यू को बच्चे हम आरवी से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर। अब सबसे पहले रिवेट का भी इसने कोई जिक्र किया है, कितने mm की रिवेट यूज करनी है, मैं एक बार देख लेता हूँ। यस, ही क्लियरली से 20 mm डायमीटर रिवेट। कितने mm की रिवेट लेनी है बच्चे, 20 mm डायमीटर, 20 mm डायमीटर की आपको रिवेट लेनी है। नाउ द डायमीटर ऑफ द रिवेट इज ऑफ 22 mm, ठीक है। अगर मेरे को ग्रोस डायमीटर निकालना है डी नॉट, तो इसमें कितना ऐड कर दूंगा, इसी के अंदर मैं 1.5 ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, नाउ 23.5 mm। नाउ वैल्यू कितनी आ जाएगी, दैट इज 23.5 mm। क्लियर हुआ, ये मेरा ग्रोस डायमीटर आ जाएगा। क्लियर हुआ। चलो अब सबसे पहले रिवेट वैल्यू क्या होती है। रिवेट वैल्यू मैंने बताया था कि आपको शियरिंग स्ट्रेंथ निकालनी है रिवेट की, और बियरिंग स्ट्रेंथ निकालनी है। इन दोनों में जो मिनिमम होता है रिवेट का, वही मेरी रिवेट वैल्यू होती है। सबको पता है ऑलरेडी भाई, पता है कि नहीं पता है। चलो अब मैंने ना शियरिंग स्ट्रेंथ निकाल लेता हूँ सबसे पहले। नाउ शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट, शियरिंग स्ट्रेंथ of rivet. Now first of all we calculate the shearing strength of rivet, ठीक है। मैं यहाँ से क्या कैलकुलेट कर लेता हूँ, shearing strength of rivet। रिवेट की मैं shearing strength कैलकुलेट कर लेता हूँ, और जो रिवेट की shearing strength होती है PS इज इक्वल टू कितनी होती है, shearing stress इनटू shearing एरिया, ठीक है। चूंकि डबल कवर बट जॉइंट है, तो डबल कवर बट जॉइंट में शेयरिंग एरिया दो होते हैं, एक ये यहाँ पे शेयर करेगा, दूसरा ये यहाँ पे शेयर करेगा। तो 2 टाइम्स ऑफ π/4 इंटू रिवेट में मैंने लिया था शेयरिंग। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, मेरे को एक बात यहाँ पे डिस्कस करोगे सभी लोग, मेरे को एक बात बताओगे यहाँ पे, ग्रोस डायमीटर, बात कुछ नहीं बतानी, छोड़ो। रिवेट के केस में ग्रोस ले रहे हैं, तो नाउ डी नॉट का स्क्वायर, ये हो गया बच्चे, ये हो गया। नाउ दिस इज द PS इनटू शियरिंग स्ट्रेस। शियरिंग स्ट्रेस मैंने मान ली दैट इज सिग्मा S। शियरिंग स्ट्रेस की अगर मैं बात करता हूं, तो इधर देखो क्वेश्चन में, नाउ द शियरिंग स्ट्रेस उसने दे रखी है, शियरिंग स्ट्रेस कितनी, 1000 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी कि सारी डायमेंशन मुझे फोर्स kg में लेने हैं, डायमेंशन सेंटीमीटर में लेनी है। ये mm में है,
इसको mm में मैंने कितना ले लिया, मैं इसको ले लूंगा 2.35 सेंटीमीटर। भाई mm को मैंने किस में चेंज कर लिया, सेंटीमीटर में, तो ये कितना हो गया 2.35 सेंटीमीटर। क्लियर है, नाउ इट इज 2.35 सेंटीमीटर। क्लियर है बच्चे, अरे क्लियर है कि नहीं? चलो नाउ PS शेयरिंग स्ट्रेंथ निकालना हूं, इट इज कमिंग आउट टू बी ऑफ 2 टाइम्स ऑफ 5/4 इंटू डायमीटर। डायमीटर कितना है, डेट इज ऑफ 2.35 इतने का स्क्वायर, 2.35 इतने का स्क्वायर, मल्टीप्लाई में शेयरिंग स्ट्रेंथ, मल्टीप्लाई में शेयरिंग स्ट्रेंथ। शेयरिंग स्ट्रेंथ कितनी है, शेयरिंग स्ट्रेंथ कितनी है 1000। शेयरिंग स्ट्रेंथ कितनी है बच्चे, नाउ 1000। नाउ द शेयरिंग स्ट्रेंथ इज 1000, तो मल्टीप्लाई 1000। क्लियर, इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व कर लो ना, π/4 मल्टीप्लाई में 2.35 इतने का स्क्वायर मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 1000, इट इज 8674। ठीक है, नाउ द वैल्यू ऑफ शेयरिंग स्ट्रेंथ यानी कि जो PS की जो वैल्यू आ रही है यहाँ से, दैट इज कमिंग आउट टू बी 8674.72, 8674.72 इतने केजी। चूंकि मैंने बताया था लोड मेरा किस में आएगा, केजी में आएगा, डायमेंशन मेरी सेंटीमीटर में, नाउ इतने केजी। क्लियर, यहाँ से क्या आगे बच्चे मेरे शेयरिंग स्ट्रेंथ आ गई। उसके बाद मेरे को क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, नाउ वी हैड टू कैलकुलेट द बियरिंग स्ट्रेंथ। ठीक है, नाउ वी हैड टू कैलकुलेट द बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट, बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट। नाउ बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट, रिवेट के लिए बियरिंग स्ट्रेंथ मैंने कितनी बता रखी है, कैसे निकालते हैं बियरिंग स्ट्रेंथ। बियरिंग स्ट्रेंथ PB इज इक्वल टू क्या होता है, बियरिंग एरिया, बियरिंग एरिया कितना होता है D0 इंटू T इंटू बियरिंग स्ट्रेस कितनी होती है बच्चे, सिग्मा B। ऐसे निकालते हैं, अरे निकालते हैं कि नहीं, चलो। नाउ बियरिंग स्ट्रेंथ PB इज इक्वल टू D0 ग्रोस डायमीटर 2.35 मल्टीप्लाई T क्या होता है, T होता है सम ऑफ कवर प्लेट थिकनेस या फिर मेन प्लेट थिकनेस, उन दोनों में जो मिनिमम होता है। कवर प्लेट की थिकनेस का सम कितना है 12 24, मेन प्लेट थिकनेस कितनी है 20, तो 24 और 20 में कौन कम है, whichever is minimum 20, कौन कम है बच्चे 20 mm। ये mm में, डायमेंशन किस में लेनी है सेंटीमीटर में, तो 20 mm को क्या लिख सकता हूँ, 20 mm को 2 सेंटीमीटर लिख सकता हूँ, 20 mm को 2 सेंटीमीटर लिख सकते हैं ना, कंफ्यूजन नहीं होना। मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई बियरिंग स्ट्रेंथ। अब बियरिंग स्ट्रेंथ देखो बच्चों यहाँ पे, ना क्वेश्चन में अगर मैं बियरिंग स्ट्रेंथ की बात करता हूँ तो बियरिंग कितनी दी है 3000 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है, 3000 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ मल्टीप्लाई में 3000, मल्टीप्लाई में बच्चे कितना कर दूंगा 3000, करो इसको। नाउ 2.35 मल्टीप्लाई में 2 मल्टीप्लाई में 3000, इट इज 14100। तो जो मेरी बियरिंग स्ट्रेंथ आ रही है वो आ रही है 14100। ठीक है, नाउ 14100, नाउ दिस इज द बियरिंग स्ट्रेंथ। ठीक है, ये बियरिंग स्ट्रेंथ आ गई इतने केजी। ठीक है, नाउ बियरिंग स्ट्रेंथ की वैल्यू आ गई इतने केजी। क्लियर हुआ, अरे क्लियर हुआ। चलो अब मेरे को निकालनी बच्चे रिवेट वैल्यू, तो रिवेट वैल्यू RV वो कितनी होती है, शेयरिंग स्ट्रेंथ, शेयरिंग स्ट्रेंथ कितनी है मेरे, नाउ शेयरिंग स्ट्रेंथ इज 8674.72 और ये कितनी है, डेट इज ऑफ 14100। इन दोनों में जो भी मिनिमम वैल्यू होगी, इन दोनों में जो भी मिनिमम वैल्यू होगी वही मेरी शेयरिंग स्ट्रेंथ हो जाएगी, वही मेरी क्या हो जाएगी शेयरिंग स्ट्रेंथ। तो जो मेरी रिवेट वैल्यू होगी, नाउ दोनों में मिनिमम क्या है, डेट इज ऑफ 8674.72, 8674.72। नाउ दिस विल बी द मिनिमम वैल्यू एंड दिस इज द, ये बच्चे क्या होगे मेरे रिवेट वैल्यू इतने केजी। क्लियर है, रिवेट वैल्यू का फायदा क्या, चूंकि मेरे को नंबर ऑफ रिवेट निकालनी थी इसलिए मैंने क्या निकाला यहाँ से, रिवेट वैल्यू निकाला। मेरे को क्या निकालनी थी यहाँ से, रिवेट वैल्यू निकालनी थी बच्चे, इसलिए मैंने यहाँ से क्या निकाल लिया, RV की वैल्यू निकाल ली, रिवेट वैल्यू की कैलकुलेट कर ली। अब क्या करेंगे भाई, नंबर ऑफ रिवेट चाहिए मेरे को, भाई कनेक्शन डिजाइन करना हो तो ये भी तो पता होना चाहिए कितनी रिवेट लगेंगे। नाउ नंबर ऑफ रिवेट्स, तो नंबर ऑफ रिवेट स्मॉल n इज इक्वल टू क्या होता है, फोर्स डिवाइडेड बाय रिवेट वैल्यू, यही पता है। अगर LSM होता तो फोर्स फैक्टर्ड फोर्स लेते, WSM है तो फैक्टर्ड फोर्स नहीं लेंगे। क्लियर है सभी को, चलो क्लियर बच्चे। चलो अब सुनो इधर, नाउ नंबर ऑफ रिवेट स्मॉल n, फोर्स कितना है 50000 kg, फोर्स कितना है 50000 kg, रिवेट वैल्यू कितनी है नाउ 8674.72। क्लियर, नाउ 50,000 डिवाइडेड बाय 8674.72, तो यहाँ से जो नंबर ऑफ रिवेट आती हैं स्मॉल n आता है वो कितना आता है, डेट इज ऑफ 5.76, या मैं अप्रोक्सीमेटली लिखूं तो n इज अप्रोक्सीमेटली 6, n की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली कितनी हो जाएंगी 6 हो जाएंगे, यानी कि नंबर ऑफ रिवेट्स कितनी प्रोवाइड करनी पड़ेंगी आपको, 6 रिवेट प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। कितनी रिवेट होगी 6 रिवेट।
और ये जो 6 रिवेट होती है आपको पता होगा डबल कवर बट जॉइंट बच्चे जब मैं डिजाइनिंग करता हूँ ना, जब मैं डबल कवर बट जॉइंट प्रोवाइड करता हूँ तो ये नंबर ऑफ रिवेट जो 6 रिवेट आई है n इक्वल टू 6, 6 इस साइड होती है और 6 दूसरे साइड होती है, पता है ना आप लोगों को, आपने थ्योरी में अच्छे से पढ़ा होगा। ये जो n निकल के आता है डबल कवर बट जॉइंट में, ये 6 इधर वाले के लिए होता है, ये 50,000 के लिए, ये इस 50,000 के लिए, ये क्लियर है। अब मेरे को पता चल गया कि भाई मुझे 6 रिवेट लगानी है अपने कनेक्शन के अंदर, इतनी तो क्लियरिटी होगी कि 6 रिवेट लगनी थी। अब इनको लगाऊं कैसे, ये भी प्रॉब्लम आएगी। तो आपने स्टील में ये पढ़ा होगा, आपने बच्चे स्टील के अंदर ये कवर किया होगा कि जो रिवेट्स होती हैं उनका अरेंजमेंट कैसे करते हैं, ठीक है। नाउ अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, अरेंजमेंट करना पड़ेगा। नाउ अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स, ठीक है। नाउ अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स, ठीक है। तो इन रिवेट्स का अरेंजमेंट मैं कैसे करूंगा, ठीक है। नाउ अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स, इन रिवेट का अरेंजमेंट कैसे हो, ठीक है। अब आपने बहुत सारे अरेंजमेंट देखे होंगे, बहुत सारे कौन कौन से अरेंजमेंट देखे होंगे, आपने चेन रिवेटिंग भी देखी होगी, आपने डायमंड रिवेटिंग भी देखी होगी, और डायमंड के अंदर भी वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग भी आपने देखा होगा। और जब आपने ये सब सारी चीजें बच्चे देख रखी हैं तो आपको ये भी पता होगा कि वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग इज द बेस्ट पैटर्न ऑफ रिवेटिंग। जो वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग होता है वो बेस्ट अरेंजमेंट होता है, किसका, किसका बेस्ट अरेंजमेंट होता है, किसका बेस्ट अरेंजमेंट होता है बच्चे, डायमंड रिवेटिंग का, ठीक है। अब मैंने क्या लिया, मैंने जो पैटर्न फॉलो कर रहा हूं मैं, नाउ द पैटर्न विच वी फॉलो, मैंने वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग ले लिया, 6 रिवेट लगानी है। तो 6 में मैं क्या कर रहा हूं, 1 2 3 4 5 और एक 6, ये मेरा एक पैटर्न इधर हो गया 6 रिवेट। और नेक्स्ट 6 रिवेट मैंने 1 2 3 4 5 6, क्लियर हुआ। ये मैंने अपनी नंबर ऑफ रिवेट लगा दी, यानी कि वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग का पैटर्न मैंने फॉलो कर लिया। क्या कर लिया बच्चे मैंने, नाउ वी हैव फॉलो द वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग, ठीक है। मैंने क्या लिया, डायमंड रिवेटिंग का पैटर्न ले लिया। डायमंड रिवेटिंग डिजाइन कर रहे हैं भाई, आप मर्जी से कुछ भी ले सकते हो, चेन रिवेटिंग भी ले सकते थे, चेन रिवेटिंग भी ले सकते थे आप प्रोसेस में, लेकिन डायमंड रिवेटिंग ज्यादा बेटर होती है एज कम्पेयर टू चेन रिवेटिंग, तो डायमंड ले लिया मैंने, ठीक है। वैसे भी डिफिकल्ट थोड़ा यही होता है, चेन रिवेटिंग तो और आसान होता है, क्लियर है। अब भाई ले तो लिया मैंने, अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, अब मैंने ये पैटर्न बनाया, इसको चेक भी तो करना पड़ेगा कि ये सेफ है कि नहीं है, ये सेफ है कि नहीं है। अब आपने ये पैटर्न ले रखा है तो मैं इसका ये सेक्शनल व्यू भी बना देता हूं। नाउ वी, एक मिनट रुको बच्चों, मैं इसका सेक्शनल व्यू और बना देता हूं। ठीक है, मैं इसका एक मिनट दीजिए मेरे को, मैं इसका सेक्शनल व्यू भी आपको यहाँ पे बना देता हूँ, रुको। एक मिनट, ठीक है बच्चों। नाउ ये मेरा हो गया डबल कवर बट जॉइंट। नाउ फर्स्ट लाइन ऑफ बोल्ट मेरी ये हो गई। नाउ दिस इज द सेक्शन 1 नाउ दिस इज द फर्स्ट लाइन ऑफ रिवेट, ये मेरी फर्स्ट लाइन हो गई रिवेट की। नाउ दिस इज द सेकेंड लाइन ऑफ द रिवेट, नाउ यू कैन से दिस इज द सेकेंड लाइन ऑफ द रिवेट, एंड नाउ दिस इज द थर्ड लाइन, ये बच्चे मेरी थर्ड लाइन हो गई रिवेटिंग की।
नाउ दिस इज द थर्ड लाइन ऑफ रिवेटिंग। क्लियर हुआ? ये मेरी तीसरी लाइन हो गई। इधर भी बना देता हूं मैं। नाउ दिस इज द थर्ड लाइन। ये बनाना पड़ेगा आपको एग्जाम में। अगर आपने नहीं बनाया तो आपके नंबर काट लेगा, वो आपको नंबर नहीं देगा फिर वहां पे, क्योंकि जो मेन पार्ट है वही नहीं बताया आपने कि आपने डिजाइन क्या किया है, तो आपको मार्क्स देगा क्यों वो? ठीक है, चलो ये मेरा पैटर्न बन गया भाई। मेरे को वेरिएशन ऑफ डायमंड रिवेटिंग बनाना था और मैंने वो अपना पैटर्न बना दिया। ठीक है, अब मैं बात करूंगा, मैंने 3 सेक्शन लिए हुए हैं। नाउ पहला सेक्शन, पहली फर्स्ट लाइन मेरी ये है। नाउ दिस इज द सेकेंड लाइन, ये बच्चे आपकी सेकेंड लाइन है। एंड नाउ दिस इज द थर्ड लाइन, ये आपकी क्या है? थर्ड लाइन है। क्लियर है? अरे क्लियर है? अब मेरे को चेक करना पड़ेगा हर एक सेक्शन के अबाउट कि मेरा भाई सेक्शन पे हर एक सेक्शन पे मेरी कितनी स्ट्रेंथ आ रही है। ठीक है, कि मेरा हर एक सेक्शन मेरा सेफ है या फिर नहीं है। क्लियर है? मेरा हर एक सेक्शन सेफ है या फिर नहीं है। क्लियर है बच्चे? चलो सेफ्टी चेक करते हैं। दोनों चेक करनी पड़ेगी, मेन प्लेट भी मुझे चेक करनी पड़ेगी और कवर प्लेट भी चेक करनी पड़ेगी। ठीक है, तो फॉर सेफ्टी के लिए अगर एक बात बताओ, सेक्शन मेरा सेक्शन नंबर 1 पे अगर फेल हो जाए, ठीक है, सेफ्टी फॉर मेन प्लेट, तो यहाँ पे नाउ सेफ्टी फॉर मेन प्लेट। ठीक है, नाउ सेफ्टी फॉर मेन प्लेट की सेफ्टी चेक करेंगे। कैसे चेक करेंगे? अब सेक्शन 1.1 पे मैं बात कर लेता हूँ। वी आर टॉकिंग अबाउट एट सेक्शन 1.1। ठीक है, तो मैं सेफ्टी की बात कर रहा हूँ। सेफ्टी की बात कहाँ पे कर रहा हूँ? वी आर टॉकिंग अबाउट एट सेक्शन 1.1। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, सेक्शन 1.1 पे आपकी मेन प्लेट कब क्या रहेगी? मेन प्लेट क्या है? सेक्शन 1.1 पे मेन प्लेट सेफ कब रहेगी? इस सेक्शन को यानी कि इस कनेक्शन को कितना लोड ट्रांसफर करना है बच्चे? नाउ यू हैव टू ट्रांसफर ए 50,000 केजी लोड। इसको 50,000 केजी का लोड ट्रांसफर करना है। क्लियर सी बात है? कितने केजी का? 50,000 केजी का लोड ट्रांसफर करना है। तो मेरे को एक बात बताओ, सेक्शन 1 कब सेफ रहेगा? जब सेक्शन 1 पे जो स्ट्रेंथ है मेन प्लेट की वो 50,000 केजी से ज्यादा होगी। तो सोचने वाली बात है ना भाई, मुझे सेफ्टी चेक करनी, मैंने डिजाइन कर दिया। अब मैंने ये चीज डिजाइन करके दे दी, डिजाइन तो मैं अपनी मर्जी से कुछ भी दे दूंगा ना, वो सेफ है कि नहीं है वो भी तो मेरे को बताना पड़ेगा ना। इस प्लेट को, इस कनेक्शन को 50,000 केजी का लोड ट्रांसफर करना था और मैं चेक कर रहा हूँ मेन प्लेट मेरी फेल ना करे। तो सेक्शन 1 पे देख रहा हूं मैं, तो मैं हर एक सेक्शन पे देखना पड़ेगा भाई सेफ है कि नहीं। सेक्शन 1 पे अगर स्ट्रेंथ मेन प्लेट की 50,000 केजी से ज्यादा है, इसका मतलब सेफ है। अगर कम है तो इसका मतलब फेल करे। सेक्शन 1 पे स्ट्रेंथ कैसे निकालोगे? नाउ सेक्शन 1 पे अगर मैं स्ट्रेंथ देखता हूं तो कितना बोल्ट है सेक्शन 1 पे, कितनी रिवेट है सेक्शन 1 पे? केवल एक रिवेट है। और आपको पता है बच्चे, आपको पता है कि आप जो स्ट्रेंथ निकालेंगे नाउ सेक्शन 1 पे विड्थ माइनस रिवेट कितनी है? एक। ग्रॉस डायमीटर लेंगे, दिस इज द नेट एरिया। अरे नेट एरिया तो लूंगा, मल्टीप्लाई एक्सियल टेंशन, चूंकि क्या कैसी स्ट्रेसेस आ रही है? एक्सियल टेंशन, दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 50,000 केजी। वो किससे बड़ी होनी चाहिए? 50,000 केजी से बड़ा होना चाहिए। यही तो है, ये मेरी स्ट्रेंथ है सेक्शन 1.1 पे। नेट क्यों ले रहा हूँ? नेट इसलिए ले रहा हूँ कि बोल्ट आ गया भाई, नेट एरिया लेना पड़ेगा। विड्थ कितनी थी? विड्थ देखो, अब इधर देखो, इधर आओ सभी लोग, स्टार्टिंग में चलते हैं। अब इधर देखो सभी लोग, इधर लिखना नहीं है बच्चे किसी को भी, इधर देखो। अगर मैं सेक्शन 1 पे बात कर रहा हूं तो मेरी विड्थ 20 सेंटीमीटर की है और डायमीटर मेरा कितना है? 2.35 सेंटीमीटर। डायमेंशन मुझे सेंटीमीटर में लेनी है और लोड मेरा केजी में। 20 सेंटीमीटर विड्थ है और डायमीटर का जो ग्रोस डायमीटर है रिवेट का वो 2.35 है। क्लियर है? तो अब आ जाओ इधर देखो नीचे। नाउ अब बच्चे मैंने सेक्शन 1 पे, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द सेक्शन 1, तो विड्थ मेरी कितनी थी? विड्थ है मेरी 20 सेंटीमीटर। सेक्शन 1 पे रिवेट कितनी है? एक ही रिवेट है। सेक्शन 1 पे एक ही रिवेट है। डायमीटर कितना है? 2.35 सेंटीमीटर में सारी बातें चल रही है। इनटू थिकनेस, इनटू अगर मैं थिकनेस की बात करूं, थिकनेस की, तो यहाँ पे देखिए ये बताओ कि मेन प्लेट की थिकनेस कितनी थी? 20 mm है या फिर 2 सेंटीमीटर? 20 mm ले लो या फिर 2 सेंटीमीटर ले लो। क्लियर है? इनटू एक्सियल टेंशन में स्ट्रेसेस कितनी दी थी? ऊपर आओ, एक्सियल टेंशन में जो स्ट्रेसेस दी थी वो कितनी थी? क्वेश्चन में देखो ऊपर, एक्सियल टेंशन में जो स्ट्रेसेस दी थी कितनी दे रखी थी? जस्ट ए मिनट, एक्सियल टेंशन इन प्लेट कितनी दे रखी थी? 1500। कितनी है? नाउ 1500।
नाउ 1500 क्लियर है, तो नाउ इट इज ऑफ 1500 क्लियर है, दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 50,000 kg, दैट शुड बी इक्वल टू ग्रेटर देन और इक्वल टू 50,000 kg क्लियर है, दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू कितना हो गया 50,000 kg। तो 20 माइनस 2.35 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई में 1500 इट इज 52,950। तो जो वैल्यू आ रही है यहाँ से नाउ दैट इज ऑफ 52,950 एंड दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 50,000। वो कितने से बड़ा है बच्चे 50,000 kg से बड़ा है। इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि मेरी जो प्लेट है वो सेक्शन 1 पे क्या है सेफ। तो यहाँ पे क्या लिख दूंगा मैं हैंड्स ओके, हैंड्स ओके क्या है वो सेफ है, हैंड्स ओके सेफ। सेक्शन 1 पे मेरी जो मेन प्लेट है वो सेफ है, आपने देख लिया, क्योंकि सेक्शन 1 पे जो स्ट्रेंथ है प्लेट की वो 52,950 है, लेकिन उसको जो लोड ट्रांसफर करना है वो केवल 50,000 kg है। लोड ट्रांसफर करना है 50,000 kg, लेकिन उसकी जो स्ट्रेंथ है सेक्शन 1 पे कितनी है बच्चे 52,950 क्लियर है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन जरूर है, लेकिन अगर आपने ये क्वेश्चन समझ लिया तो बच्चे सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। नाउ अब सेक्शन 2 पे बात करूंगा मैं। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट एट सेक्शन 2, ठीक है। मैं सेक्शन 2 पे बात करता हूं कि भाई सेक्शन 2 पे क्या चल रहा है, ठीक है। अगर मैं सेक्शन 2 पे सेफ्टी चेक करूंगा तो सेक्शन 2 पे अगर मेरी प्लेट को फेल करना है, इधर सुनो सभी, आओ नीचे, फिगर को देखो बच्चे ध्यान से। सेक्शन 2 पे अगर मेरी मेन प्लेट फेल होगी तो इसका मतलब क्या है कि 2 पे क्रैक हो जाए पूरी तरह से, प्लस 2 पे अगर क्रैक हो भी गई तब भी वो पूरा कनेक्शन फेल नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि सेक्शन नंबर 1 पे जो ये रिवेट लगी हुई है, एक रिवेट, ये इसको फेल नहीं होने देगी। तो सेक्शन 2 पे स्ट्रेंथ कितनी होगी, इस रिवेट की रिवेट वैल्यू प्लस सेक्शन 2 पे स्ट्रेंथ। कितने बोल्ट हैं सेक्शन 2 पे 2 है। सेक्शन 2 पे कितने बच्चे 2। तो नाउ सेक्शन 2 पे अगर मैं स्ट्रेंथ की बात करता हूं सेक्शन 2 पे, तो जो स्ट्रेंथ होती है बच्चे सेक्शन 2 पे, नाउ रिवेट वैल्यू एट सेक्शन 1 प्लस रिवेट वैल्यू एट सेक्शन 1 प्लस विड्थ नेट विड्थ माइनस कितने रिवेट है 2, तो ये हो गया मेरा नेट विड्थ इनटू थिकनेस एंड इनटू सिग्मा 8a, that should be greater than or equal to 50,000 kg, that should be greater than equal to 50,000 kg। यही तो हुआ, अरे हुआ कि नहीं। चलो अगर मैं रिवेट वैल्यू की बात करता हूं, अब मेरे रिवेट वैल्यू की बात करेंगे तो रिवेट वैल्यू कितनी है बच्चे, रिवेट वैल्यू है मेरी 8674 प्लस विड्थ कितनी थी 20 सेंटीमीटर। सेक्शन 2 पे 2 बोल्ट थे तो 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, 2 ग्रोस डायमीटर सेंटीमीटर में 2.35, थिकनेस कितनी थी 20 mm था या 2 सेंटीमीटर इनटू एक्सियल स्ट्रेस कितना था बच्चे 1500, दैट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 50,000। वो कितने से ज्यादा होना चाहिए 50,000 से ज्यादा होना चाहिए। तो 2 मल्टीप्लाई में 2.35, इसको कैलकुलेट करो, uh, 8674.72. Now this is 8674.72 plus 8674.72, ये वैल्यू कितनी आ रही है। नाउ दिस वैल्यू इज कमिंग एज 63,248.72, यानी कि सेक्शन 2 पे स्ट्रेंथ कितनी आ रही है 63,248.72 एंड दैट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू कितने से होनी चाहिए थी 50,000 kg से ज्यादा होनी चाहिए। और ये भी क्या है मेरी, ये भी 50,000 kg से ज्यादा है। जब ये 50,000 kg से ज्यादा है तो इसका मतलब ये क्या हुआ, सेक्शन 2 भी मेरा क्या है सेफ है, यानी कि यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ हैंड्स ओके, सेक्शन 2 भी मेरा सेफ है, सेक्शन 2 भी मेरा क्या है सेफ है। क्यों सेफ है, क्योंकि सेक्शन 2 पे जो मेन प्लेट की स्ट्रेंथ है वो लोड से ज्यादा है, यानी कि बियर कर सकती है। क्लियर है, सेक्शन 2 भी सेफ हो गया। अब एक बात बताओ, सेक्शन 3 की मैं बात कर रहा हूं बच्चे। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द सेक्शन 3। अगर मैं सेक्शन 3 की पे देखूं, नाउ इधर आ जाओ, सेक्शन 3, तो सेक्शन 3 पे मेन प्लेट की जो स्ट्रेंथ होनी चाहिए दैट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू द 50,000 kg अगर सेफ होना। अगर आपको कोई बोले कि सेक्शन 3 पे मेन प्लेट की स्ट्रेंथ बताओ, मेन प्लेट मतलब कितने लोड पे फेल करे, तो आप बोलोगे कि सर ये नेट एरिया फेल कर जाए सेक्शन 3 पे, तो नेट एरिया मैंने निकाल लूंगा, 3 रिवेट है, B - 3 टाइम्स ग्रोस डायमीटर इनटू थिकनेस इनटू एक्सियल टेंशन प्लस
लेकिन अगर ये सेक्शन 3.3 पे नेट एरिया फेल भी हो गया तब भी कनेक्शन फेल नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि सेक्शन 1 और 2 पे जो रिवेट लगी है वे तो अभी भी अटैच है ना, वे तो फेल नहीं की ना। तो इन तीनों रिवेट की 1 2 3 इन तीनों की रिवेट वैल्यू प्लस सेक्शन 3.3 पे नेट एरिया के बेसिस पे जो स्ट्रेंथ होगी वही क्या होगी, प्लेट की एंटायर स्ट्रेंथ होगी एट सेक्शन 3.3। क्लियर है? अब चेक करते हैं। नाउ सेक्शन 3.3 पे देखता हूं कि सेक्शन 3.3 पे क्या कंडीशन बन रही है। नाउ मैंने बच्चे यहाँ पे देख लिया कि नाउ सेक्शन 3.3, ठीक है, सेक्शन 3.3 की हम बात करते हैं। तो सेक्शन 3.3 की अगर मैं बात करता हूं तो सेक्शन 3.3 पे मेरी स्ट्रेंथ कितनी है, मैंने बताया 3 रिवेट की रिवेट वैल्यू आरवी प्लस बी माइनस सेक्शन 3 पे कितनी रिवेट है 3 इंटू डी नॉट, थिकनेस कितनी है बच्चे टी इंटू सिग्मा ए टी एंड दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 50,000 kg। वो कितना होना चाहिए, 50,000 kg से उसको ज्यादा होना चाहिए। दैट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू कितना होना चाहिए 50,000 kg। नाउ 3 टाइम्स रिवेट वैल्यू कितनी है, नाउ 8674.72 प्लस बी की वैल्यू 20 माइनस 3 टाइम्स ग्रोस डायमीटर 2.35, थिकनेस कितनी है 2 सेंटीमीटर इंटू कितना हो गया वैल्यू 1500, दैट शुड बी ग्रेटर देन ऑफ वो कितना होना चाहिए, दैट शुड बी ग्रेटर देन ऑफ 50,000, वो 50,000 केजी से ज्यादा होना चाहिए। क्लियर? इसको करो मल्टीप्लाई, नाउ 2 मल्टीप्लाई में 3, इसको कैलकुलेट करो। ये जो वैल्यू आ रही है बच्चे कैलकुलेटर की नाउ आ रही है 64,874, नाउ 64,874.16 एंड दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू, वो भी कितने से होनी चाहिए 50,000 kg से ज्यादा होना चाहिए। और ऑब्वियस सी बात है 64,874.16 50,000 kg से ज्यादा है, ठीक है, 50,000 kg से ज्यादा है। तो इसका मतलब वो सेक्शन 3 भी मेरी सेफ है, यानी कि मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे भी हैंड्स ओके, हैंड्स ओके। इसका मतलब सेक्शन 3 भी मेरा क्या है बच्चे, सेफ है, सेक्शन 3 भी मेरा सेफ है। यानी कि मेन प्लेट में यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेक्शन 1 भी मेरा सेफ था, सेक्शन 2 भी मेरा सेफ था और सेक्शन 3 भी मेरा सेफ था। तीनों सेक्शन में मेरी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तीनों सेक्शन पे मेरी प्लेट सेफ है। क्लियर है? और जब मैं कनेक्शन डिजाइन करता हूं तो मैं जो सेफ्टी की बात करता हूं तो बच्चे मैं सेफ्टी की दोनों की बात करता हूं, मैं मेन प्लेट की भी सेफ्टी की बात करूंगा और मैं कवर प्लेट की सेफ्टी की भी बात करूंगा। क्लियर? अरे क्लियर है? मेन प्लेट तो देख ली मैंने, अब मेरे को चेक करना पड़ेगा, कवर प्लेट चेक करनी पड़ेगी, कवर प्लेट की स्ट्रेंथ। तो आपने बच्चे पढ़ा होगा जब आपने स्टील पढ़ी होगी कि कवर प्लेट के लिए जो क्रिटिकल सेक्शन होता है वो सेक्शन 3.3 होता है। कवर प्लेट के लिए जो मेरा क्रिटिकल सेक्शन होता है वो मेरा सेक्शन 3.3 होता है, यानी कि मुझे सारे सेक्शन पे चेक करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर मेरी कवर प्लेट सेक्शन 3.3 पे सेफ है तो इसका मतलब वो सारे सेक्शन पे सेफ है। सेक्शन 3.3 कौन सा होता है, जो सबसे लास्ट वाली बोल्ट लाइन होती है, जो सबसे वाली बोल्ट लाइन होती है वही मेरा सेक्शन 3.3 है, लास्ट वाला। अगर इस सेक्शन पे मेरी कवर प्लेट सेफ है तो इसका मतलब क्या है बच्चे, इसका मतलब मेरी प्लेट सेफ है, अदरवाइज मेरी कवर प्लेट सेफ नहीं है। क्लियर है? क्लियर है बच्चे? नाउ सेक्शन 3 पे चलो सेक्शन 3 पे निकालते हैं स्ट्रेंथ कितनी होगी। अगर मैं सेफ्टी की यहाँ पे बात करूंगा, नाउ सेफ्टी फॉर कवर प्लेट, ठीक है, सुनो इधर ही बना देता हूं कहीं पे। नाउ सेफ्टी ऑफ कवर प्लेट, नाउ सेफ्टी ऑफ कवर प्लेट, ठीक है, सेफ्टी ऑफ कवर प्लेट, कवर प्लेट पे सेफ्टी की बात करेंगे, ठीक है। और कौन से सेक्शन पे करेंगे, केवल 3.3 पे करेंगे, एट सेक्शन 3.3, एट 3.3। क्यों 3.3 की क्यों बात कर रहा हूं मैं, केवल क्योंकि कवर प्लेट के लिए मेन जो क्रिटिकल सेक्शन होता है वो सेक्शन 3.3 होता है। अगर मेरी प्लेट सेक्शन 3.3 पे सेफ है तो इसका मतलब वो सारी जगह सेफ है, अगर वो सेक्शन 3.3 पे सेफ नहीं है तो इसका मतलब वो कहीं भी सेफ नहीं है। तो सेक्शन 3.3 बच्चे मैंने ले लिया। नाउ दिस इज द सेक्शन 3.3 और इस सेक्शन 3.3 पे मेरे को बात करनी है। इस सेक्शन 3.3 पे मैं स्ट्रेंथ की बात करूंगा।
इस सेक्शन 3.3 पे मैं स्ट्रेंथ की बात करूंगा, तो बताओ सेक्शन 3.3 पे कवर प्लेट की कितने बोल्ट हैं? 3 बोल्ट हैं। सेक्शन 3.3 पे कवर प्लेट पे कितने बोल्ट हैं? 1 2 3। ठीक है, चलो करो इसकी स्ट्रेंथ निकालो। निकालो बच्चों इसको एक बार। नो, सेक्शन 3.3 पे जो स्ट्रेंथ है दैट इज b माइनस 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर कर्व इनटू थिकनेस इनटू एक्सियल टेंशन में जो मेरी स्ट्रेस होगी दैट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू कितना होना चाहिए? 50,000 केजी। वो 50,000 केजी से ज्यादा होना चाहिए। वो क्या होना चाहिए? 50,000 केजी से ज्यादा होना चाहिए। क्लियर है? नाउ विड्थ मैंने मान लिया भाई कि जो मेन प्लेट की विड्थ थी वही कवर प्लेट की विड्थ है। कितनी है? 20 माइनस 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर कितना है? 2.35 सेंटीमीटर। थिकनेस ऑफ कवर प्लेट कितनी है? 12 mm के ऊपर लगी है, 12 mm के नीचे लगी है, तो 12 कितना हो गया? 24 mm। कवर प्लेट तो ऊपर नीचे दोनों है ना, तो 12 24 mm को लिख सकता हूं मैं क्या? 2.4 मल्टीप्लाई में एक्सियल टेंशन। अगर बच्चे मैं एक्सियल टेंशन में बात करता हूं कि एक्सियल टेंशन में इसकी स्ट्रेस कितनी है दैट इज ऑफ 1500, that should be greater than or equal to 50,000 kg, that should be greater than equal to 50,000 kg। इसको कैलकुलेट करो, इसको कैलकुलेट करो। नाउ 3 मल्टीप्लाई में 2.35, नाउ 20 माइनस दिस मल्टीप्लाई 2.4 मल्टीप्लाई में 1500, ये बच्चे जो वैल्यू आ रही है दैट इज ऑफ 4600 620 एंड दैट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 50,000। वो 50,000 से बड़ा होना चाहिए, जो कि नहीं है, जो कि उससे बड़ा नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया? फेल्ड। मेरी कवर प्लेट बच्चे क्या कर गए? फेल्ड कर गए। अब कुछ बच्चों के मन में डाउट आ रहा होगा कि सर आपने रिविट वैल्यू का जिक्र क्यों नहीं किया? आप जब मेन प्लेट के लिए ले रहे थे तो आप इसमें सेक्शन 3.3 पे आपने 3 रिविट वैल्यू ली थी इन तीनों रिविट्स की। लेकिन आप जब कवर प्लेट की बात कर रहे हो तो आपने रिविट वैल्यू ली नहीं, जबकि सेक्शन तो वही है। ये बच्चे आपको आंसर आपको बताना कि मैं यहाँ पे रिविट वैल्यू क्यों नहीं ले रहा हूँ। वाई वी आर नॉट कंसिडरिंग द रिविट वैल्यू। क्लियर है? या मेरे को सब लोग बताएंगे कि सर रिविट वैल्यू क्यों नहीं ली गई कवर प्लेट में, क्योंकि स्टील आपने भी पढ़ा है पहले। ठीक है, ठीक है बच्चे, अब सुनो इधर। अब मेरी भाई कवर प्लेट तो फिल कर गई, यानी कि कनेक्शन मेरा बेकार हो गया। जब भी ऐसी कंडीशन आए एग्जाम में तो क्वेश्चन को काट मत देना कि फेल कर गया मेरा तो कनेक्शन नंबर नहीं मिलेंगे। अब मेरी एक बात बताओ, फेल कर गया मेरा कनेक्शन, यानी कि ये कनेक्शन मेरा सेफ नहीं है, कवर प्लेट मेरी इस कनेक्शन के अंदर सेफ नहीं। सेफ कैसे होंगे भाई? विड्थ तो आप बढ़ा नहीं सकते, विड्थ तो उतनी की उतनी है। डायमीटर रिवेट लग चुकी है, उसको नहीं बढ़ा सकते। अब थिकनेस तो चेंज कर सकते हो, थिकनेस तो चेंज कर ही सकते हो ना। आपने ये जो सारी चीजें की हैं ये भी थ्योरेटिकली तो की हैं, आपने ये सारी चीजें थ्योरेटिकली। आप इधर विड्थ बढ़ा सकते थे, इसकी विड्थ बढ़ा दो। आप इसकी थिकनेस बढ़ा सकते हो, थिकनेस बढ़ाओगे ये डाटा बढ़ जाएगा, इसका मतलब ये सेफ हो जाएगा। एक्सियल स्ट्रेस तो बढ़ा नहीं सकते, वो तो सेम है। तो बस नीचे लिख दो फील्ड, इसमें बस इतनी सी बात लिख के छोड़ देना नीचे कि increase the thickness of cover plate, increase the thickness of cover plate। ठीक है, increase the thickness of cover plate। और क्वेश्चन में देख लेना, कभी कभी क्वेश्चन में वो ये भी मेंशन कर देता है कि भाई आपकी उसकी डायमेंशन में कोई चेंज नहीं करना है, तो फिर आप उसमें नीचे लिख देना कि अगर आप ये सेफ तब भी हो सकती है कि जब आप क्या करो, डायमीटर बढ़ा दो। डायमीटर बढ़ाओगे कि कम करोगे? ये बताओ। ये डाटा बढ़ेगा तो ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगी मेरी? कम होगी। यानी कि डायमीटर ऑफ रिवेट क्या कर दो? कम कर दो। ये चीज कम होगी तो ओवरऑल ये बढ़ जाएगा, तो डायमीटर ऑफ रिवेट कम कर दो। कुछ भी एक एक्सक्यूज लिख देना नीचे कि ये आप ये सेफ कब हो सकती है। दोबारा मत कर लेके जाना कि सर मैं चेन रिवेटिंग भी करके दिखाऊंगा, मैं दोबारा से और भी पैटर्न फॉलो करूंगा। कुछ नहीं करना, सिंपल सा एक एक्सक्यूज लिख देना नीचे कि भाई विड्थ बढ़ा लो, थिकनेस बढ़ा लो। अब वो प्रैक्टिकली नहीं पूछ रहा आपसे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहा है। बस फील्ड करके नीचे लिख दो, फॉर सेफ्टी ऑफ कवर प्लेट प्लीज इंक्रीज द थिकनेस ऑफ कवर प्लेट। अगर बाउंडेशन दे रखी, थिकनेस नहीं बढ़ानी, बोलो डायमीटर कम कर दो यार रिवेट का, जब भी सेफ हो जाएगी। डायमीटर कम करोगे तो ये चीज बढ़ जाएगी, ये चीज बढ़ जाएगी, तो हम सेफ हो जाएगा। ठीक है, बस सिंपल इतना करना है। अगर आपने बच्चे इतना कर दिया वहां पे तो आपके मार्क्स वो बिल्कुल नहीं काटने वाला है। ठीक है, सबसे लेंथी क्वेश्चन है ये,
सबसे लेंदी क्वेश्चन बनता है ये इसके अंदर, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन आपने कर लिया तो इसका मतलब बच्चे आपने सब कुछ कर लिया, ठीक है। सबसे लेंदी क्वेश्चन बनता है, इसको क्वेश्चन को नोट कर लो, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से आपके बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी, बहुत सारी चीजें आपको समझ में भी आएगी कि एक्चुअली में डिजाइनिंग है क्या। क्लियर है बच्चों? अरे क्लियर है, चलो इसको नोट करो। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू नोट डाउन दिस पोर्शन, उसके बाद ये वाला पोर्शन नोट करना, कर लिया। आफ्टर दैट यू हैव टू नोट डाउन दिस, रिवेट वैल्यू कैसे निकाली हमने, शियरिंग स्ट्रेंथ कैसे निकाला, बियरिंग स्ट्रेंथ यहाँ से निकाला था। नाउ दिस इज द बियरिंग स्ट्रेंथ, नाउ दिस इज द रिवेट वैल्यू, ठीक है। उसके बाद ये नंबर ऑफ रिवेट्स निकाले हमने, पता करना पड़ेगा ना भाई कितने रिवेट है। अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स कैसे किया मैंने, डायमंड रिवेटिंग पैटर्न फॉलो किया, ठीक है। उसके बाद इनकी सेफ्टी कैसे चेक की, हर एक सेक्शन पे मेरे को सेफ्टी चेक करनी थी, सेक्शन 1 पे भी सेफ्टी चेक करनी थी, सेक्शन 2 पे भी सेफ्टी चेक करनी थी, ठीक है। एंड नाउ सेक्शन 3 मेरी कवर प्लेट, मेन प्लेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, मेन प्लेट मेरी हर जगह सेफ थी। बस चेक किसको करना था, चेक बेसिकली हमें करना था कवर प्लेट को, ठीक है। तो कवर प्लेट के लिए बच्चे हमने ये फॉर सेफ्टी ऑफ कवर प्लेट की सेफ्टी के लिए हमने ये चीज़ की। कवर प्लेट फेल हुई, फेल के नीचे एक एक्सक्यूज लिख के छोड़ देना। बस मेरे को एक आंसर आप लोगों को बताना है कि जब मैं कवर प्लेट की स्ट्रेंथ की कैलकुलेशन कर रहा हूँ तो मैं रिवेट वैल्यू कंसीडर क्यों नहीं कर रहा हूँ। बस ये सिंपल सा आंसर आप मेरे को देना है, ठीक है बच्चे? ओके, ठीक है। नोट करना क्वेश्चन को, सॉल्यूशन भेजना मेरे को व्हाट्सएप ग्रुप में, एंड मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ओके, थैंक यू।